I don't know if a lot of people know this. I have been a cricketer all my life. I have played cricket for Delhi under 19. I played a year from Jammu and Kashmir under 19. और जब से मैं बॉम्बे आया हूँ तब से मैं वहाब करण अकबर भाई इन सब के साथ क्रिकेट खेलता रहता हूँ। सो अगर बॉम्बे में अगर मुझे क्रिकेट किसी के साथ खेलना है तो मैं इन्हीं लोगों के साथ खेलता हूँ, और अगर किसी लीग के साथ जुड़ना है तो इन्हीं की लीग के साथ जुड़ना है। एंड आई एम प्रीटी एक्साइटेड यार, इट्स अ डिफरेंट फॉर्मेट ऑफ क्रिकेट, इट्स अंडर आर्म क्रिकेट जिसमें मेरी कोई महारत नहीं है। जब तक हाथ घुमा के बॉलिंग नहीं होती मुझे समझ नहीं आती, बट इट्स अ इंटरेस्टिंग टेक ऑन क्रिकेट। एंड लास्ट सीजन जब इनका टूर्नामेंट हुआ था, इनफैक्ट आई प्लेड एज अ प्लेयर, तो मुझे बड़ा मजा आया था। सो दिस टाइम व्हेन दीज गाइज मेट मी एंड दे टोल्ड मी अबाउट दिस, दे वांट मी टू कम ऑन बोर्ड एज द फेस ऑफ द लीग, आई सेड यार इफ इट्स अबाउट क्रिकेट एंड इफ इट्स अबाउट यू गाइज आई वांट टू बी अ पार्ट। सर आपने जो क्या यूनिकनेस क्या है इस लीग का और किस तरह से रिस्पांस रहा है? क्या कहना चाहेंगे कि क्या यूनिक पॉइंट आपको नजर आता है इस लीग में? देखिए, जब से हमने ये लीग स्टार्ट किया है, सिंस अ वेरी बिगनिंग people have got immediately attracted to this league because this is something where any and everybody can play. Look, we understand fitness is very important in cricket, but trust me, this is a league where, you know, someone from the age of 20 till about 45, 50 can participate. That's the best part about it. And a lot of people are getting attracted to this. But wait, how old are you? I'm 44. See, he's part of it, guys. Yeah, so I'm there. But besides that, you know, it's become a trend in Mumbai today. Turf cricket is probably one of the biggest thing that people are looking at, are playing. You are seeing leagues like these happening all over Mumbai. We were very fortunate that we were the first people to start something like this, and we are very fortunate. Obviously, Saqib comes on board. You see, he's a cricketer, as he very rightly said it. And inshallah, it will definitely grow. As you said, you are the first people and others are following you. What do you feel about it? Well, we are very proud about the fact that we, you know, you can actually call us the pioneers of starting turf cricket turf cricket. So we are absolutely, you know, happy and proud about the fact that we started this entire trend. And we've got people like Vaseem from Seven Star who's joined us. We've got, of course, we've got Wasif Peshamam who's part of it now from Al Samit International. We cannot miss Yogesh Bhai, if everybody knows Yogesh Bhai from Rice. Who doesn't know Yogesh Bhai? So ballpark is extremely happy and proud that this has taken, you know, it's gone this far. And what about the response you're getting and the followers? I mean, they are following your cricket league at the top. The response is amazing, it's outstanding. And as Akbar just said, that, you know, we, ECB, are the pioneers of, you know, the starting the underarm cricket. So whatever has happened, it is, you know, people are following us. So that is, you know, the point that people are liking this concept, and people following us, that makes it that we are the best and we are doing a great job. Talking about the sponsors and the broadcasting partners, how they are going to operate the broadcasting here. Yeah, we have the broadcasting. Yeah, seven stars. Regarding the broadcasting, I mean, how it will, you know, enable people to watch the league. Sir, we have five on all the matches, and plus we have a network guide from Andheri, the entire suburbs, some parts of town, and that's how they can watch it. And in the future, how you are going to cooperate with them as a I've been associated with them right from season 1. Okay. And hopefully will be associated for the rest of the season also. And all the coming season. And what are the brand planning in the future, and how you are going to get it? Big change in the league as well. You mentioned look, season 3, this is the season 3 that's coming up. Hopefully, as time goes by, we will come up with you know, newer ways to entertain people who are participating, as well as people watching. One thing we can assure you of is UCB season 3 is going to be visually very exciting, because we've got certain plans which we can't disclose as of right now, but I'm sure you guys will enjoy watching it. A question to Karan, what is new in this season? घर में कोई भी दिक्कत हो इसको like all of us here have already mentioned, we've had successful season 1 and season 2, and now we're doing season 3. Like Saqib said, you know, for a cricket lover who's always played serious cricket, like he said, he doesn't bowl overarm, wo feel nahi aati. But of course, our format is underarm, but the idea is to make, even though you're playing underarm, make you feel like you're playing overarm. So we've got
a few, I'm just going to give you a few pointers. I can't give you everything because then again, tomorrow another league will start with those points. So, anyway, so you know, the field, the playing field is not a typical small box underarm. The field is much bigger than a regular underarm cricketing field. There's bowling from both ends. And I'm going to stop at that because, like I said, if I give you too many things, a new league will start. with these points. But anyway, see, it's, the idea is to have friends and family together. Like Akibai said, it's about fitness. Everyone here has their own business, comes from a corporate house, corporate background. Saket comes from the film industry. You know, at the end of the day, everybody wants to play, have some sort of exercise. If you can't make it to the gym, or if you're not a gym person, at least sport is the best form of keeping fit. And everybody likes to play. So after you finish your work at about 6-7 o'clock in the evening, 8 to 9, you play one match, or 8 to 12 is what our matches go on for. It's a nice way to keep fit and to meet your friends and socialize, which you normally might not be able to do because of your hectic lifestyle. Sir, congratulations on your achievement. I don't talk about that. But still, I mean, what you're talking about is work talks. No work talks. Relationships. मुझे आज भी याद है जब पहली रेस आई थी तब मैं कॉलेज में था और मैं ना पिक्चर देखने गया था अपने बेस्ट फ्रेंड के साथ. तो 2:30 बजे का शो था, मैं 2:15 बजे पहुंच गया भाई. और ना मैंने देखा कि दरवाजा खुला है हॉल का, तो मैं अंदर घुस गया और मैंने कहा चल अभी पीछे कौन जाके बैठेगा, मैं आगे जाके बैठ जाता हूँ. तो मैं बैठा और 15 मिनट में पिक्चर खत्म हो गई. तो बेसिकली मैं एक शो पहले घुस गया था. मैंने कहा अरे यार मैंने इस पिक्चर का क्लाइमैक्स देख लिया है और पूरी पिक्चर में मैं यही जोड़ रहा था कि अभी अक्षय खन्ना मरेगा कब, क्या होगा क्या नहीं होगा. बट जोक्स असाइड, आई थिंक आई एम वेरी फॉर्चुनेट टू बी वर्किंग विद सच ह्यूज स्टार्स, वेदर इट इज सलमान भाई, वेदर इट इज अनिल सर, बॉबी, जैकलीन, डेजी, ऑल दीज गाइज हैव बीन डूइंग वर्क इन द इंडस्ट्री फॉर अ व्हाइल. एंड एज अ यंगस्टर आई जस्ट फील लाइक कि यार इट्स अ ग्रेट लर्निंग ग्राउंड फॉर मी टू बी लर्निंग फ्रॉम एवरीबडी. Coming back to the league, what I'd like to say, what I enjoyed by last time and what also made me decide to be to come on board for this is, yaar, ek badi achha, ek bada achha mahol ban jata hai jab aap shaam ko khel rahe ho, na, it's like all the families come together, it's like a mini picnic. I still remember when we watch cricket and if the tournament's happening in South Africa, kaise wahan log apna ek chadar bichha ke, apna khana peena kha ke, whole families are watching it together. एंड जब मैंने कहा था कि अंडरआर्म ओवरआर्म का मैं लॉजिक समझा रहा था, आई स्टिल हैव टू से अंडरआर्म क्रिकेट इज नॉट एज इजी एज इट लुक्स. जितने भी हम सारे प्रोफेशनल क्रिकेटर खड़े हैं, जब पहली बार अंडरआर्म बॉलिंग होती है तो सबकी हालत खराब हो जाती है. सो इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग फॉर्मेट एंड लेट्स सी, लेट्स होप दैट एवरी सीजन वी कैन मेक दिस बिगर एंड बेटर. एंड लाइक करण सेड, वी हैव पॉइंटर्स इन आवर हेड एज टू हाउ डिफरेंट इज दिस फ्रॉम सेकेंड सीजन. वो अभी हम आपको नहीं बताएंगे क्योंकि इंशाल्लाह हमारे प्लान बहुत अच्छे हैं. वी वांट टू मेक इट एज भाई से कि यार हम इस लीग को जितना बड़ा बना सके उतना बड़ा बनाने की कोशिश करनी चाहिए. सो दैट्स द आइडिया यार. एंड इट्स अल्टीमेटली क्रिकेट. क्रिकेट इज अ रिलीजन इन द कंट्री. एवरीबडी लव्स क्रिकेट टू अ पॉइंट वेयर माई मदर, माई फादर, उनके मतलब रिश्तेदार, एवरीबडी लव्स क्रिकेट. सो आई थिंक इट इज गोइंग टू गेट पीपल टुगेदर. सो दैट्स द होल आइडिया. जस्ट एंजॉय योरसेल्फ एंड प्ले क्रिकेट. व्हाट आर द चांसेस ऑफ यू प्लेइंग मोर गेम्स दिस ईयर? I'm hoping they give me a team. Of course, of course. A brand ambassador banate. I would love to see that. I'd love to play. I would of course play. But I don't know ki kitna main khel paunga, kitna nahi khel paunga. But I want to invest as much time as I can to the league. Not for anything else, is because there's a passion for the game I have. And it is, I'm getting associated with people I like. And I have played cricket with all these guys a lot. So for me, it is just collaborating with friends on something fun. And if we can make this bigger and better, so why not? Sir, congratulations. What about you? I mean, being associated with the league, how proud are you? Sir, beech mein hai sir. Ayan, sir, sir, beech mein hai. Bye, bye. See, end of the day, as Akib and Akbar were saying, that it's not about how professional you play the game, but I'm sure everybody in this media hall has played cricket, whether it's gully cricket, whether it's inside your building, inside your house, on the same floor that you stayed as kids. So the major motive is to stay healthy, stay fit, play cricket, miss your gym, but do some sort of sports. No, no, yaar, jitni jao yaar, kewal gym chale jao. Agar miss ho gaya to cricket khel lo. Rakesh bhai, bina bright ke to koi bhi event nahi. Rakesh chal sakta hai. Ye to cricket league hai bhai. Ye sab inka aashirwad maa baap ka aur bhagwan ka aashirwad. Rakesh bhai, kya chance hai aap khelenge match? Ek khelna chahiye aapko. Main bachpan mein bahut acha khelta tha. Abhi bhi aap aage chalo. Match khelne ko time nahi hai, business mein itni match ho gayi hai. जुड़ा हुआ हूँ और मैं आउटडोर पार्टनर हूँ. प्लस इनके जो भी इनके टारगेट ऑडियंस हो जाए पब्लिसिटी करने का,
काम दिया गया, लेकिन आपने सजेस्ट किया तो मैं जरूर एक ओवर खेलेगा। यूसुबी के लिए क्या करना चाहते हैं योगेश जी? क्या जितने भी सुपर स्टार है लाइफ के उनकी पहली पिक्चर राइट नहीं, उसपे आ रहा बट राइट इतना लकी है कि जिसके साथ जुड़ जाता है ना, जैसे सलमान भाई और सर कैसे अपने आप फिल्म चल जाती है और नाम हो जाता है, ऐसा इनका भी प्लानिंग अभी बाकी है, कल होने वाला, लेकिन बहुत बेस्ट करेगा और बहुत ब्राइट फ्यूचर इनका कर देगा। शादी के ऊपर ये फिल्म है, उसकी प्रॉब्लम्स,
कंफ्यूजन और सिचुएशनल कॉमेडी है। उसी कंफ्यूजन का शिकार है राजपाल जी। राजपाल जी ने इतना अच्छा काम किया है, आप लोग सब जानते हैं, बताने की जरूरत नहीं है, लेकिन उसमें जो प्लस पॉइंट है वो है स्लैपस्टिक कॉमेडी, हमारी फिजिकल कॉमेडी है, वो इन्होंने इतने अच्छे से किया और खुद करी है, जो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं बताना चाहूँगा। उसमें आपको बहुत मज़ा आएगा, बहुत हंसी आएगी, सिर्फ आपको हंसी ही हंसी आएगी पूरी फिल्म में, और इसमें आपको दिमाग लगाने की, जैसे अश्विनी जी ने बताया, दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, आपको लगेगा कि हाँ ये आपकी फिल्म है, आपके साथ जिंदगी में ऐसी चीज़ें हुई हैं, लेकिन हमने उसको, उस प्रॉब्लम्स को कॉमेडी में कन्वर्ट करके दिखाया। थैंक यू। अच्छा अब हम लोग क्यों नहीं ट्रेलर एक देख लेते हैं हमारी पिक्चर का। कॉमेडियन से पहले क्या बोला आपने? सेल्फी डॉग। वेटरन तो आप हो ही, सबको याद है आपकी कैरेक्टर। चलो अच्छा है, किसी भी नाम से प्यार करो, लेकिन प्यार करते हो इसमें, इससे ज्यादा और क्या अच्छा हो सकता है। ये अभी मुझे नहीं लगता है कि जैसा ऐश्वर्या जी ने बोला और गुरप्रीत ने बोला, तो अब कहानी के बारे में आप कुछ बोलने की जरूरत है कि लगभग आपने ट्रेलर देख लिया है। मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि हमेशा नई एनर्जी में, हमेशा हमने बिलीव किया, क्योंकि हमारी, हम कभी नई एनर्जी में थे तो किसी ने हमारी एनर्जी पे बिलीव किया था, तो हम हमेशा हर कोने में एनर्जी ढूंढते रहते हैं, और जैसे जितने भी लोग यहाँ पे बैठे हैं वो आपको काम से भी दिख गया होगा और नाम से भी दिख गया होगा कि सब में भरपूर एनर्जी है, सब में भरपूर ऊर्जा है और एक से एक अच्छा टैलेंट है। क्योंकि इस फिल्म में सबसे अच्छी बात रोहित ने की कि जो भी टैलेंट इकट्ठा किया, चाहे दिल्ली से चाहे मुंबई से, तो वो कहीं ना कहीं किसी न किसी बैकग्राउंड के लोग हैं, थिएटर के लोग हैं, जो छोटे छोटे रोल में आए, वो भी जितने आप ये बॉडी गार्ड्स वगैरह जितने भी सब देख रहे होंगे, वो भी कोई ना कोई थिएटर कर रहे हैं, सब अच्छे एक्टर। तो भीड़ वाले भी जो जिनके मेन लीड्स हैं वो तो ठीक बात है, लेकिन जो छोटे छोटे रोल में है वो भी सब थिएटर की ऊर्जा है। तो पूरी फिल्म जो है, आप विश्वास करिए कि पूरी फिल्म आपको खूब हंसाते हंसाते, आपको लुटाते लुटाते, कोई जैसा कि दिमाग घर पे रखे आओ और फिल्म का मजा लो, पॉपकॉर्न खाओ, बच्चों के साथ बैठो, हंसो और अपना ब्लड सर्कुलेशन अच्छा करो और अपने घर पे जाओ। कि शादी तेरी, बजाएंगे हम बैंड, पैसे पैसा आपका, सिनेमा दिखाएंगे हम। थैंक यू, गॉड ब्लेस यू एंड लव यू ऑल। गॉड ब्लेस यू पूरी टीम के लिए, पूरी रंगीजा फिल्म के लिए, और हमारे जितने बदमाश कंपनी है, सच में बड़े अच्छे एक्टर है, बड़ा अच्छा लगा, चाहे राहुल हो, चाहे दिलबाग हो, चाहे गुरप्रीत, रोहित, सब लोगों ने, सृष्टि और अपना ये अपनी प्रीति, और सब लोगों ने, ऐसा नहीं लगा कि पहली बार काम कर रहे हैं। मुश्ताक भाई भी हैं, बहुत अच्छे रोल में है वो भी, और दिल्ली के अलग अलग कोनों पे उधर जाके हरियाणा में शूटिंग करने गए, तो दिन भर शूटिंग करते थे, शाम को सब अपनी अपनी बदमाशी भी करके दिखाते थे, कोई कोई किसी न किसी से मजाक करता रहता था, तो वो बड़ा ऊर्जा देता था। तो मुझे बहुत मजा आया, और मैं सबको प्यार से ऑल द बेस्ट कहता हूँ कि इस फिल्म के बाद सब छा जाओ। सबसे ज्यादा बदमाशी किसने की? सबसे आगे तो एक बार क्या हुआ कि जब छोटे थे तो टीचर बोलता था कि जब बोलते ना कि हम लोग सब एक स्कूल में रहे हुए हैं, जब हमारा टीचर अगर नाम जान जाता था तो हम बहुत इज्जत वाले महसूस करते थे कि हमारे स्कूल में हमारा जो हमारे अध्यापक है वो हमारा नाम जानते हैं। याद होगा सबको, हमें भी लगातार सुबह सुबह प्रार्थना होती थी, जैसे बोलते थे प्रार्थना करो बच्चों लाइन में राजपाल आ गया हो, बड़ा अच्छा लगता था कि राजपाल आ गया हो। मतलब मैं घर में भी बोलता था कि कोई भी मोहल्ले का कोई, मतलब पूरे स्कूल का कोई टीचर ऐसा नहीं जो अपना नाम नहीं जानता है। 8-9 साल का जब हो गया तो मुझे लगा कि इज्जत इज्जत वाली बात नहीं है, ये हाइट का कॉम्बिनेशन बिठाने के लिए राजपाल आ गया, राजपाल आ गया। तो मैं सो नहीं पाया रात भर, मैंने सोचा कि यार ये कैसा, मतलब अच्छा हाइट का कॉम्बिनेशन बिठाने के लिए आगे खड़ा करते हैं मुझे। तो उसी दिन रात में मैंने एक बड़ा अच्छा संकल्प टाइप लिया कि जिंदगी में जो भी अब काम होगा उसमें हमेशा आगे खड़े रहना है। तो
तो बदमाशी का जहां पे राजपाल यादव हो सबसे आगे बदमाशी राजपाल ही होगा। लेकिन राजपाल की बदमाशी किसी को नुकसान करने वाली नहीं होती है और राजपाल की बदमाशी में या तो ऊर्जा मिल रही होती है और ये जो छोटी छोटी बदमाशी ये बड़ी बदमाशियां हैं इनसे ऊर्जा राजपाल ले रहे होते हैं। तो ये गिवन टेक वाला है, इसमें सब बदमाश है और सब साहूकार है। बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी। अब अभी देखेंगे हम लोग वो सॉन्ग।
उसको बुगली बुगली सॉन्ग को मैंने गाया और मेरे साथ अकाशा सिंह ने वो गाना गाया है और ये गाना जेमी हमारे दिल्ली से लड़का है म्यूजिक प्रोड्यूसर उसने म्यूजिक किया है इसका और पूरा प्रोडक्शन हमने इसका बॉम्बे में किया है तो मैं म्यूजिकल पार्ट इसलिए बता रहा हूँ कि मैं म्यूजिकल हूँ पहले मैं म्यूजिक शुरू करता हूँ फिर मैं एक्टिंग पे आऊँगा इसमें मैं ज़्यादा अच्छा हूँ मैं उसकी बात करता हूँ इसी फिल्म का जो टाइटल ट्रैक है वो लिविंग लेजेंड दलेर मंदिर साहब ने गाया और साथ में मुझे भी गाने का मौका मिला थोड़ा सा इस फिल्म में तो ये और इसका तीसरा जो गाना है वो सोनू निगम साहब ने गाया तो सैड सॉन्ग है वो मूवी का एक ही फिल्म में सैड है वो सोनू निगम जी ने गाना गवाया उनसे क्योंकि उनका उस टाइम वो काफ़ी सैड मोड में थे जब उनका वो सीन हुआ था अजान वाला तो सैड मोड में थे तभी हमने उनसे वो गाना गवा दिया सो ये गाना म्यूजिकली बहुत ही स्ट्रॉन्ग फिल्म है सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि ये म्यूजिकली बहुत स्ट्रॉन्ग फिल्म है आप गुगली गाना सुनेंगे उसमें एक अलग फ्लेवर है आप शाद तेरी जो टाइटल ट्रैक है वो सुनेंगे उसमें एक अलग फ्लेवर है और उसके बाद जो सैड सॉन्ग है उसमें एक अलग फ्लेवर है उसके बाद मेरा जो कैरेक्टर है वो बंटी का ये मेरी पहली फिल्म है इससे पहले मैंने वीडियोस बहुत किए हैं फिल्में तो मुझे करने का मौका नहीं मिला पहला मौका मिला और साथ में ही इसमें कॉमेडी की है मैंने तो ये बड़ा फन मोमेंट था जब मुझे ये फिल्म मिली उससे पहले हम गाना कर रहे थे उससे पहले रिकॉर्ड तो गाना रिकॉर्ड करते करते सॉन्ग साहब ने बोला कि ये एक करेक्टर है आप ये करेक्टर करो तो मैंने बोला कि मुझे एक्टिंग बिल्कुल नहीं आती है आसान काम है वीडियो करना म्यूजिकली वीडियो करना बड़ा आसान काम है चश्मा लगाया कपड़े पहने डांस किया अपने गाने को गाया और गा के निकल लिए गाना करना बड़ा आसान काम है मुझे ऐसा लगता है क्योंकि मैंने 15 से के आसपास म्यूजिक वीडियो पंजाब में और इंडिया में किए हैं पूरे सो मुझे लगा कि वो आसान काम है लेकिन ये काम मुझे मुश्किल लगता था पर सॉन्ग साहब ने मुझे बोला कि जैसे आप हो जैसे आप बात करते हो जैसे आप हंसते हो जैसे आप जैसे मैं अभी बोल रहा हूँ जैसे मैं हाथ चलाता हूँ बात करते करते तो आपको बिल्कुल ऐसा ही रहना है यही करेक्टर है आपका आपको ऐसा ही करना है तो इनकी बात को मैंने फॉलो किया और मैंने ये करेक्टर किया प्ले मुझे तो बहुत मजा आया और बहुत कुछ सीखने को मिला है इससे पहले मुझे बिल्कुल नहीं पता था लाइटिंग इफेक्ट क्या होते हैं कोई डायलॉग हमें दिया गया वो हमने पहले ट्राई किया जैसे हमें बताया गया कि ऐसे बोल रहे हैं तो मुझसे तो बिल्कुल नहीं बोला गया तो मैंने बोला कि इसको ना मैं अपने स्टाइल में बोलता हूँ ज़्यादा अच्छा लगेगा तो मैंने उसको अपने स्टाइल में बोला और वो अच्छा लगा और सभी ने फिर उसके बाद हमने अपने ऐसे ही काम किया कि ये जो हम जैसे हैं रियल वैसा है कॉमेडी है पूरी हम एक बार गाना देखेंगे उसके बाद आप गाने के व्यूज के बारे में मुझसे पूछ सकते हैं एक्टिंग के बारे में सिर्फ राजपाल जी बताएंगे एक्चुअली मेरा कैरेक्टर जो है वो कोमल का है सो जो की शादी होती है ना राहुल की और सृष्टि की स्टोरी तो जहाँ से मेरी एंट्री होती है वहां से स्टोरी पूरी घूम जाती है गड़बड़ घोटाला होना शुरू हो जाता है and it's a pleasure working with such an amazing team rajkumar sir ke sath mujhe mauka nahi mila aisa screen space share karne ka but it's amazing the energy the you know jo down to earth attitude se leke aate hain aur itna kuch dekhne ko seekhne ko milta hai and the park sir to hamesha like full on energy every time se ye karte hain wo karte hain and rajkumar sir kehta naughty one tha i think the park sir is the naughtiest of all हमेशा कुछ ना कुछ ऐसा करेंगे आपने स्क्रीन पर शेयर नहीं किया ना जितना भी बिहाइंड द सीन समझ पाई जितना भी बिहाइंड द सीन्स मैंने देखा है दिलबाग सर बहुत शैतानी करते हैं एंड इट्स सच अ क्यूट अच्छा है अंधम काले राजा सो या फिल्म बहुत प्यारी है इट्स वेरी फुल ऑफ एनर्जी एंड जिस सर ने बताया कि फ्रेश टैलेंट है और गाने इतने एनर्जेटिक हैं तो आई थिंक यू शुड गो 23 मार्च इज द डेट गो एंड सी द मूवी और पूरी फैमिली के साथ आप एंजॉय करने वाले हैं बहुत मजा आने वाला है तो इस ट्रिप पे हमारे साथ जरूर आइएगा 23 मार्च को एंड थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर सो हमारे गाने ऑलरेडी 1 मिलियन प्लस हमारे व्यूज हो गए और हर जगह बज रहे हैं टेलीविजन रेडियो और ये जितना भी मैं आपको लेट मी करेक्ट जितना भी ये 1 मिलियन आप लोग देख रहे हैं ये बिल्कुल ओरिजिनल है और अभी तक हमारा टीवी पे प्रमोशन शुरू नहीं हुआ उसके बिना भी लोगों ने हमें इतना प्यार दिया गाने को कि गाना इतना प्लस जा चुका है अब आप अपने कैरेक्टर के बारे में थोड़ा बता दीजिए मेरा कैरेक्टर इसके अंदर गोगो का है मेरा जो फिल्म में नाम है गोगो और कैरेक्टर तो फिल्म पूरी बताई चुके हैं पर पीछे मतलब बताएंगे तो फिर हम
और लेकिन फैमिली कॉमेडी पिक्चर है और बहुत अच्छी है, फुल एंटरटेनमेंट है और सबने बहुत अच्छा काम किया हमारी पूरी टीम ने और पूरी टीम ने बहुत सपोर्ट किया और बड़ा मजा आया काम करके। दोनों बताना पड़ेगा ना, अकेला तो क्या बताऊं। तो सबने फुल सपोर्ट किया बिल्कुल, एज एन एक्टर, एज एन एक्टर, एज ए प्रोडक्शन की टीम और टेक्निकल टीम और पोस्ट की टीम और एज ए एक्टर भी सबने पूरा सपोर्ट किया। और सर के साथ काम करके आपको कैसा लगा? बहुत अच्छा लगा, राजपाल जी के साथ मैंने फर्स्ट डे काम किया और जब मैं इनके पास गया पिक्चर को लेके, मैंने कहा सर मूवी आपको साइन करना है मुझे, तो ये मतलब कि कंफ्यूज थे कि ये बच्चा सा है ये। फिर अगले दिन मैं इनके पास एडवांस लेके गया तो एकदम शॉक हो गया, कहते कि दिल्ली के बंदे आते हैं सिर्फ बातें करके चले जाते हैं। तो राजपाल जी बताएंगे वो चीज आपको। नहीं, बहुत पॉजिटिविटी से फिल्म बनाई है और अब यही कह सकते हैं आप सबका आशीर्वाद चाहिए। बहुत अच्छा है जब कोई फिल्म बनती है तो सबों घर चलते हैं और बोलते हैं जब एक फिल्म कोई हिट होती है तो हजारों घरों की जो है दिशा तय होती है, तो एक फिल्म दसों फिल्मों का प्लेटफॉर्म तय करती है। तो बस ये दुआ करते हैं कि बस जिस तरीके से अच्छे से फिल्म बनाई आप लोगों ने, सबको अच्छी लग जाए। इसमें जो अच्छा है वो सभी का है, जो बुरा है वो हम लोगों गलतियों में नतीजा है। क्या बोल रहे थे आप? तो मौका नहीं मिलता है, एंकर अपने आप सब सवाल पूछती है। तो मौका ही नहीं पत्रकारों को। नहीं नहीं, आप पूछिए पूछिए। और आपने बोला था कि रोड के बारे में मत पूछो, फिर भी वही पूछते हैं रोड क्या है। आपने बड़ा सही टोन पकड़ा इसका अगर देखा जाए, क्योंकि जैसा की गुरप्रीत ने बताया की स्लैपस्टिक कॉमेडी है, तो ये एक हमेशा फिजिकल कॉमेडी होती है, एक कॉमेडी ऐसी होती है जिसमें हम कॉमेडी तो करते हैं जैसे रियल, जैसे टेक फॉर एग्जांपल हंगामा, हंगामा में कॉमेडी निकलती थी लेकिन वो ट्रेजेडी उसकी पर्सनल जो बार बार वो उस स्थिति में फंसता था हमारा कैरेक्टर, तो वो रियल था लेकिन उसकी जो सिचुएशन थी वो फनी थी। इसमें क्या है कि ये स्लैपस्टिक एक कैरिकेचरिस है मामला, कि जैसे हमारा कैरेक्टर सेल्फी डॉन वो है नेगेटिव जैसा रोल है लेकिन काम वो करता है जो समाज में मान्यता नहीं है, लेकिन वो आपको कार्टून लगेगा, थोड़ी देर में कार्टून लगने लगता है, उससे भी मोहब्बत हो जाएगी आपको। तो जैसे बच्चों के बीच में कुछ कार्टून कैरेक्टर होते हैं जो कैरिकेचरिस होते हैं, लेकिन सिनेमा के माध्यम से अपन स्लैपस्टिक दिखा के और एक अच्छा रियल का इल्यूजन क्रिएट करते हैं कैरिकेचर के माध्यम से, तो इसमें रियलिटी और कैरिकेचर दोनों का सम्मिश्रण है। राजपाल, आपके बारे में हमने सुना है कि जब भी आप कैमरा फेस करते हैं बाकी को एक्टरों के साथ, मैं इस वर्ल्ड का सबसे बेस्ट को एक्टर हूँ मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि को एक्टर वो होता है जिसको सुनना आता हो, और चाहे हंगामा देख लो और चाहे वक्त देख लो, चाहे मेरी पत्नी और वो देख लो, और चाहे फिर छोटा डॉन देखो या जुड़वा टू का नंदू देख लो, हमारा हर करेक्टर पहले सामने वाले को सुनता है तब रिएक्ट करता है। इसलिए जो को एक्टर वाली परिभाषा अगर हमारा उदाहरण आप वर्ल्ड में भी दे दें कि तो इसमें मैं प्राउड फील करूँगा, कि को एक्टर वो होता है जो सामने वाले एक्टर को सुन के जो भी रिएक्ट करता है वो सब एक्टिंग का हिस्सा होता है। नहीं नहीं, हमें बिल्कुल दुख नहीं होता है, क्योंकि पिछले 10-12 साल से आज होल वर्ल्ड बिकेम स्मॉल विलेज। आज आज जितनी भी ट्रेजेडी, पहले क्या होता था कि हम लोगों के पास में पेजर नहीं था, मोबाइल नहीं था, डिजिटल वर्ल्ड नहीं था, तो हम ट्रेजेडी को अखबार के माध्यम से, रेडियो के माध्यम से जिस तरीके से जो जी रहे थे, तो उसमें फिल्मों में ट्रेजेडी भी अच्छी लगती थी, कॉमेडी भी अच्छी लगती थी। आज थैंक्स टू यू गाइस कि आप पूरी दुनिया एक छोटा सा गांव बना दिया है कि आज कोई भी ट्रेजेडी हो वो होती भी हम लोग कैच कर लेते हैं और उसको समाज के सामने रख देते हैं। तो बचा क्या है? शुद्ध एंटरटेनमेंट। तो आज पिछले 10-15 साल से अगर हम एंटरटेनमेंट के हिस्सा बने हुए हैं और हमारी एंटरटेनमेंट में लोगों के लिए दिल में जगह है, तो आई एम द लकीस्ट मैन। और आपकी जगह में फेवरेट कॉमेडियन इंडिया में कौन-कौन है? ओहो, बड़ा मुश्किल सवाल है। इसमें चक्कर क्या है,
ये ऐसा फील्ड है जिसमें कोई कंपेयर किए नहीं जा सकता है। जैसे ये जब खेल रहे होते हैं दिलबाग साहब तो यही फिर अच्छे लगते हैं, फिर जब राहुल बग्गा खेल रहे होते हैं तो वही अच्छे लगते हैं। जब कोई एक्टर अगर अच्छा परफॉर्म कर रहा होता है तो फिर वो फिर किसी से कम कर रहा होता है या किसी से ज़्यादा कर रहा होता है, ऐसा नहीं होता है। तो इसलिए एक कॉमेडियन का नाम लेना या दो ग्रेट एक्टर का नाम लेना तो दुनिया में 13,000 एक्टरों को छोटा करना है। मुझे लगता है कि जो 6 है वो भी ठीक है और जो 9 है वो भी ठीक है। सब जो जिसका जहाँ पे जिस प्लेस पे नाम है वो 10 out of 10 है, सबको निकाल लिया। नहीं तो साइड ट्रैक पहले ज़रूरत थी, अब साइड ट्रैक की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आज हर कॉर्नर हर आदमी जानता है। तो पहले क्या है, साइड ट्रैक तैयार करना पड़ता है। अभी केले के छिलके से फिसल गिर गए और अगर उठ गए देखा किसी ने देखा तो नहीं तो आ जाती हंसी, और अगर केले के छिलके से फिसल गिर गए और मुंह फूट गया खून आ गया तो वहीं हो जाती ट्रेजडी। तो मुझे लगता है कि ये जहाँ से ट्रेजडी उत्पन्न है वहीं से कॉमेडी उत्पन्न है, और ये जो मिक्सअप है ये बहुत अच्छा है, इससे बहुत सिनेमा का स्कोप, बोलते हैं ना कला जितनी बिखरती उतनी सुधरती है हर कॉर्नर, क्योंकि समुद्र कम हो जाएगा कला कम नहीं होती है। इसलिए लगातार लगातार ये इमेजिनेशन की दुनिया है और इसको फलने फूलने दो, जैसा भी शेप ले शेप लेती रहे बस। इस साल में शादी तेरी बजाएंगे हम बैंड के अलावा कितनी और फिल्म आपके आने वाली? इस साल अच्छी फिल्में हैं, 6-7 फिल्में हैं, कुछ मेन लीड हैं कुछ सपोर्टिंग लीड हैं, लेकिन अब जो भी जिन लोगों ने फिल्मों में काम दिया उनका भी धन्यवाद, लेकिन 18, 19, 20 आपको राजपाल यादव का अच्छा सिनेमा देखने को मिलेगा, और जिसमें जैसा कि आई एम पास आउट फ्रॉम नेशनल ऑफ ड्रामा, आई एम पास आउट फ्रॉम भारतीय अकेडमी ऑफ ड्रामेटिक आर्ट्स लखनऊ, तो हमने जैसा डायरेक्टर ने हमसे काम करवाया वो करने की कोशिश की। हम इनको भी जब गुरप्रीत से पूछो कि अगर कोई भी शॉट इनके मन का नहीं है तो चाहे 4 टेक हो तो ये भी हमारे लिए 50 फिल्में डायरेक्ट किए हुए डायरेक्टर हैं। हमने कभी भी अपनी जर्नी में ये नहीं सोचा कौन, कि एक शॉट के बाद एक्टर पुराना पड़ जाता है और एक एक्शन के बाद में डायरेक्टर पुराना पड़ जाता है। तो इसलिए जो मिला उसको हकीकत मान लिया, जो नहीं मिला वो सपना है, लेकिन राजपाल या हर एक्टर का सपना होता है कि उसकी लाइब्रेरी में कुछ अच्छी फिल्में आए। तो 18, 19, 20 से ये पिछले अगले 3 साल राजपाल यादव की ज़िंदगी के बहुत अच्छे, कुछ जो हम पिछले 10-5 साल से कुछ महत्वपूर्ण कैरेक्टर करना चाह रहे थे वो लगभग 6-7 कैरेक्टर वो सब फ्लोर पे हैं, वो आपको देखने को मिलेंगे। और आखिर में गंभीर सवाल, लाला जरा ब्रदर वो रुमाल देना, गोल्डी भाई इतना इमोशनल सवाल तो नहीं? नहीं नहीं इमोशनल नहीं है, ये सोया नहीं हूँ इसलिए जब सोते नहीं हैं तो अब रात भर जर्नी में थे, कल दिन भर शूटिंग थे परसों शूटिंग थे, इसलिए गलत फहमी मत रहना कि फिल्म ले रो रहा हूँ। हाँ आखिर में गंभीर सवाल है, हाँ फिल्म जब शुरू हुई तब से आप शूटिंग कर रहे हैं या बीच में आए या एंड में आए? नहीं शुरुआत से ही थे, इसीलिए गंभीर सवाल मैंने पूछा, थोड़ा एम्बेरसिंग भी है कि पोस्टर में आपका फोटो कहीं नजर नहीं आया। वो सरप्राइज एलिमेंट भी हो सकता है। नहीं नहीं मैं आपको थोड़ा करता हूँ, ऐसा नहीं कि पोस्टर में नजर नहीं आए, जो सबसे पहला हमने पोस्टर आई थिंक एक सोलो बना के पहले रिलीज किया कहीं ऐसा है, सबसे पहला जो पोस्टर है उसमें भैया का फोटो है सर का, और वो सबसे पहले हमने गूगल पे वही डाला था, अगर आप सर्च मारेंगे उसको तो पहला पोस्टर वही वाला खुलेगा हमारा जिसपे सर की फोटो है। वैसे मैं आपको एक चीज बताऊं, आई डोंट यूज दैट, मैं आपको एक चीज़ बताऊं, आप गंभीरता से फिर एक मिनट का किस्सा सुनना पड़ेगा, ये गंभीर सवाल आपने किया है, जबकि हमने सच में बता रहे हैं हमने नहीं रियलाइज़ किया था, क्योंकि पहले दिन जब पहला आया तो पहला वो पहला कार्टून बना के हमारा ही आप लोगों ने रिलीज़ किया था। एक फादर था उसके 2 बेटे थे, तो उसने एक पिता बहुत परेशान था, बोला यार क्या बताएं एक बेटा है जो मतलब उसे कहीं भी छोड़ दो कीचड़ में डाल दो तो वहाँ भी खेलता कूदता है, अब एक बेटा ऐसा है जिसको बिल्कुल कहीं भी बिठा दो मोहन भोग खिला दो उसके लिए वो कहता क्या है क्या कोई खाना है। तो वो गया डॉक्टर के पास, उसने कहा कि हम 2 बेटे हैं, एक बिल्कुल नेगेटिव है एक बिल्कुल पॉजिटिव है, एक का नाम क्या बोलते हैं नकारात्मक राम है एक सकारात्मक है, दोनों एक एक कभी भी एक पटरी पर नहीं आते। तो डॉक्टर बोला यार ये तो बड़ा DNA तुम्हारा ही है, बोले हाँ सब कुछ बाकायदा बिल्कुल। तो बोले कि अच्छा एक काम करो दीपावली आ रही है एक कमरा भर देना मिठाइयों से और एक कमरे में घोड़े की लीद भर देना, दोनों ठीक हो जाएंगे शाम तक।
तो जो नकारात्मक आदमी था वो बेटे को उसने जहाँ पे बहुत मार पटाखे मिठाइयाँ ये वो सब उसके बीच में उसको बिठा दिया, और जो हर चीज़ में बहुत खुश रहता था उसको घोड़े की लीद वाले कमरे में छोड़ दिया 10 घंटे के लिए, दोनों को छोड़ दिया। शाम को फादर पहुंचा, उसने सोचा कि पहले जो बेटा जिसके लिए बहुत परेशान हूँ बड़ा वाला बेटा, वो मिठाई बिठाई खुश खा के हो सकता है खुश हो गया हो, तो दरवाज़ा खोला तो बिल्कुल जला भुना बैठा बेटा, और एकदम फादर को देख एकदम बरस पड़ा कि ये होता है पूरे 10 घंटे तुमने इस कमरे में बिठा दिया, ये मिठाइयों शुगर करवाने के लिए, पटाखा जल जाए जान चली जाए, ये क्या ये करके क्या तुम चाहते हो, तुम प्राण लेना चाहते हो मेरे। बाप घबरा गया, बोला अगर ये बंदा ये इसकी ये हालत है तो वो क्या कर रहा होगा जिसको घोड़े की लीद में छोड़ के आया हूँ। दूसरा कमरा खोला तो जो दूसरा बेटा था वो गोबर में तैर रहा था पूरा, मतलब इधर उधर। बाप घबरा गया, पागल हो गया क्या, बोला नहीं पापा इतनी लीद है घोड़े साला 10 घंटे से घोड़ा ढूंढ रहा हूँ इसके अंदर कहीं घोड़ा है तो मतलब मैं बचपन से ही इस एटीट्यूड वाला आदमी रहा कि जिसने प्यार से बुलाया हम वहाँ गए, जिसके साथ काम किया वो सौभाग्य था, जिसके काम साथ काम नहीं किया वो दुर्भाग्य नहीं था, जिसके साथ काम कर रहा हूँ वो सौभाग्य है, जिसके साथ काम नहीं कर रहा हूँ वो कतई दुर्भाग्य नहीं है, क्योंकि सबके लिए कहीं ना कहीं जगह बनी है। तालियां। नहीं नहीं भैया 20 साल से सब लोग जानते चेहरा देख रहे हैं, नवरंग मुंगेरी भाई नवरंगी लाल से यही चेहरे हैं जो सब फोटो भी खींच रहे हैं सवाल ही पूछ रहे हैं, अब हम तो इनकी सेहत कामना करते हैं। शुरू में कहा गया कि गोलमाल की याद दिलाएगा छोटी गोलमाल, उस बारे में कुछ कहना चाहेंगे, व्हाट्स योर टेक ऑन दैट? अब ये आप डिसाइड करना। ये कहा गया ना एंकरिंग के दौरान कि डिस्ट्रीब्यूटर को फिल्म दिखाई गई उन्होंने, तो वो ऐश्वर्या जी से पूछना, लेकिन 100% कोई देखिए एक एक चीज कहते हैं कि फिल्म अलग है फिल्म नई है तो 100% ट्रीटमेंट अलग है, और ये लोग बड़ी अच्छी बात है गुरप्रीत की जो इनका कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा है, और ये एड वर्ल्ड से आते हैं करेक्ट, म्यूजिक वीडियो है एड वर्ल्ड वाले वो लोग, और इनका जो 3 डायमेंशनल सोचने का तरीका है वो फिल्म में इनका दिखता भी है, तो कह सकते हैं कि गोलमाल एक बहुत अलग तरीके की जो ब्रांड वाली फिल्म, गोलमाल एक टाइटल बहुत अच्छा ब्रांड, तो कोई फिल्म को जब जोड़ते हैं तो उसका कहीं ना कहीं से उदाहरण देके, मतलब उदाहरण के रूप में अगर आप माने तो एक अलग तरीके की छोटी मोटी बढ़िया हो भी सकती है नहीं है नहीं बोलेंगे है तो शादी तेरी बजाएंगे हम बैंड, हाँ क्योंकि क्या है वहाँ पे फिर इन्फ्लुएंस है, क्योंकि वो अगर वो होती तो फिर इसका गोल वो छोटी गोलमाल नाम होता इसका। हमसे मैं मेरी पत्नी और वो हमने की थी तो एक हमारे पत्रकार बंधन पूछा कि ये तुम्हारी रियल लाइफ के ऊपर फिल्म तो नहीं है, तो हमने कहा फिर ये फिल्म का नाम होता राजपाल यादव राजपाल की पत्नी और राज और वो मैं मेरी पत्नी और वो नहीं होता तो इसलिए ये फिल्म अलग है, लेकिन इन फिल्म्स कह सकते हैं फैमिली कॉमेडी है तो एक अलग तरीके की, ये भी एक उसकी एक ब्रांच है करेक्ट। हम नए रहना चाहते हैं इसलिए तो नए पुरानों का मिश्रण होता रहता है तो हम जवान रहते हैं। ओके राहुल आपसे पूछना चाहूंगा, तो द माइक इज यू नो केप्ट ओवर हियर, गेस व्हाट वाज योर फर्स्ट रिएक्शन द मोमेंट द मेकर्स ऑफ दिस फिल्म अप्रोच यू ब्रदर पार्ट ऑफ इट? ब्रदर अच्छा ये उधर लाना पड़ेगा क्या? मैं बहुत एक्साइटेड था क्योंकि इससे पहले जो मैंने थोड़ी बहुत 2-3 फिल्में करी हैं लव शव मस्तराम मिस्टर अनकपुर, तो अभी तो मैं नया हूँ अभी तो सीख रहा हूँ, तो मुझे अच्छी चीज़ सिर्फ यही लगी थी कि एक ये ऐसी फिल्म है जिसमें कहीं पर भी आपको ना कोई ऐसी कोई वल्गर या टिटलेशन वाली कॉमेडी नहीं है, ये जिस पे पहले ही हम बात कर चुके हैं स्लैपस्टिक है फिजिकल कॉमेडी है, और ऐसा जॉनर ट्रस्ट में मैंने अभी तक किया नहीं था, सारे लोग मुझे मस्तराम के नाम से ही जानते हैं, उनको लगता है जैसे मैं खुद ही पॉर्न राइटर हूँ तो मेरे लिए ये बहुत ज़रूरी था कि मैं एक फैमिली फिल्म करूँ, और मुझे लगता है इस फिल्म में वो सारे मिश्रण हैं कि आप एक 3 साल के बच्चे से लेके एक 70-80 साल के मेरे दादा मेरी दादी ये जाके फिल्म देख सकते हैं, उनको बहुत मज़ा आएगा। okay,
इंटेंशनल कोशिश थी अपनी, वो जो इमेज है मैं मस्तराम की बात कर रहा हूं जी, जैसे आपने कहा कि लोग मुझे खुद ही समझते हैं कि मैं खुद ही मस्तराम हूं जी, क्योंकि अब राहुल बग्गा हैं जी, तो ये इंटेंशनल कोशिश थी कि डीमोस इमेज को तोड़ने की, यू नो व्हाट वी हैव डन पास, जैसे इंटेंशनल. देखिए मेरे जैसे एक्टर्स, अगर मैं अभी यहाँ पर बैठ के बोल सकता हूँ कि मेरी बड़ी इंटेंशनल कोशिश है, बट जिस तरीके का मैं एक्टर हूँ, जितनी मैंने अभी फिल्में करी हैं, ट्रस्ट मी मेरे पास उतनी चॉइसेस नहीं हैं. जो मेरे पास चॉइसेस आती हैं मैं उसी में से अपने आप को देखता हूँ कि ये कैसे लोग हैं, क्योंकि अभी मेरे पास वैसे वाले ऑफर्स नहीं आते जिस तरीके, जिसको लेके मैं आपसे बात कर सकता हूँ. लेकिन हाँ, डेफिनेटली ये अच्छे लोगों के साथ काम करना मेरे लिए बहुत ज़रूरी है, वो आई थिंक इस फिल्म में था. नहीं नहीं, वो एक्चुअली मैं स्कूल में थी जब वो शो मुझे मिला था, मैं बहुत छोटी सी थी. मैं क्या, अरे आई वाज इन बिग बॉस फॉर, जब मैं नई नई आई थी तो स्कूल में पढ़ती थी, तो मेरे लिए वो क्या था कि बहुत अलग ही तरह की चीज़ थी. हाँ मतलब हो गई सर. नहीं नहीं ऐसा नहीं था. व्हाट हैपेंड वाज इतनी कि मैं स्कूल मुंबई आई थी एक फेस्टिवल अटेंड करने कॉलेज का, एंड ऑल ऑफ सडन आई गेट दैट शो मम्मी की वजह से. किसी ने मम्मी से बात की, मुझे देखा, बोला कि नहीं नहीं आपकी बच्ची हमें बड़ी प्यारी लगती है, परी बना ले. तो मम्मी बोली क्या परी बना ले का मतलब क्या होता है. तो उस चीज़ से मैं काफ़ी मतलब होता है एक बच्चे के ऊपर आगे कि सबने परी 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 कहना शुरू कर दिया. मेरा नाम कोई नहीं जानता था, मैं ऑडिशन में भी जाती थी सब परी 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 बोलते थे. देन फाइनली आई स्टार्टेड वर्किंग फॉर टीवी अच्छे से, तब लोगों ने मेरा नाम जाना कि सृष्टि. तो उसके बाद ये काम करना, मतलब टीवी इतना करने के बाद पहली फिल्म करना मेरे लिए सब कुछ नया था, क्योंकि एक्टिंग फिल्म की एकदम अलग है और टीवी की एकदम अलग है. इट्स वेरी डिफरेंट एंड इट्स वेरी डिफ़िकल्ट आल्सो, इट्स नॉट ईजी. इतना अच्छा कॉमिक होता है कि पता ही नहीं चलता. एंड एक सीन पूरा दिन में भी हम शूट करते हैं जस्ट टू मेक इट बेस्ट, और टीवी में हम ऐसा नहीं करते. वी शूट 20 to 25 सीज इन अ डे, जो बहुत ईजिली हम लोग कर सकते हैं, जबकि वो काम भी ईजी नहीं है. बट ऑफकोर्स सो मेरे लिए ये फिल्म मिलना is like a dream. What you have done from Rajpal Yadav? Pardon? क्या सीखा आपने Rajpal Yadav? मैंने शतानिया, क्योंकि इनके साथ मेरे बहुत सारे सीन्स थे. मुझे वॉशरूम में बंद कर दिया सर ने और राजपाल सर ने मिलके. मैं दो बार टेक में आई वॉज इन साइड, मेरे को अंदर जाना था बाहर नहीं आना था. तीसरी बार डोर बंद एंड आई वॉज लाइक नॉक कर रही हूँ बाहर से, सर सर चिल्ला रही हूँ सर डोर लॉक हो गया. बाद में बाहर ही सब हंस रहे थे, सीन तो पहले ही शूट हो चुका था. तो नहीं, उससे ज़्यादा ऑफकोर्स मैं सीख ही रही हूँ और आगे भी सीखूंगी एज एन एक्टर. तो बहुत कुछ अच्छा सीखा ऑफकोर्स. दे आर वेरी, कहते हैं बहुत फाइन एक्टर्स है, बहुत फाइन एक्टिंग है और बहुत ज़्यादा क्रिस्प है सब में, सबके काम में. राहुल बहुत नोकझोंक की है मैंने इनसे सेट पर. हमारी तो बनी नहीं, हमारी बनी नहीं, हमारी बनी नहीं. इवन हम लोगों ने क्या होता है जयमाला से भी एक दूसरे की गर्दन दबाई है यहाँ तक. उसके बाद तो बहुत हंगामा तो स्यापे भी बहुत हुए हैं. तो इट्स लाइक फिल्म बहुत मेहनत से बनी है, सबने बहुत मेहनत की है. जैसे दिलबाग जी, क्या ये सोती रहती है, बहुत झूठा इल्जाम था मेरे ऊपर. इसके पीछे कॉन्सेंट्रेशन मेरी नहीं थी बंद करने के लिए, मैं मेरी नहीं थी. मेरा पता लगा तो मैं हंस रहा था, लेकिन मैंने बंद करवाया दोस्तों. अंदर से जो बंद हो उसको नहीं पता, बाहर यही दो लोग थे. नहीं नहीं, सीन में ये लोग तो थे भी नहीं. हाय वो पछताए. तो ऑफकोर्स ये शादी भी ऐसी है, प्लीज़ आइए फिल्म देखेंगे तो आपको अच्छा लगेगा, पछताएंगे नहीं. और नहीं देखेंगे तो ज़रूर पछता सकते कि इतनी अच्छी चीज़ नहीं देख पाए. मेरे ख्याल से राजपाल जी के साथ काम करके मैं यही बोलूँगा कि ये फिल्म को आप प्लीज़ राजपाल जी के लिए ज़रूर देखना है, हमें भूल जाइए, एटलीस्ट उनको ज़रूर देखना है. बिकॉज उन्होंने जो काम किया है वो मेरे ख्याल से आज की डेट में मुझे नहीं लगता हिंदुस्तान में कोई भी एक्टर इस तरह का काम कर सकता है जितने वर्सेटाइल ये हैं. सो आई थिंक दिलबाग का म्यूज़िक, रोहित का पैशन, गुरप्रीत जी की ऑनेस्टी और राजपाल जी की एक्टिंग और हमारी सारी को एक्ट्रेसेस की खूबसूरती, उसके लिए ज़रूर देखना है ये फिल्म. वेरी ट्रू. मैं ये कहना चाहूँगा कि इस फिल्म में कुछ फैब्रिकेटेड कुछ नहीं है. जैसे कि हम कोई स्टोरीज लिखते हैं स्पेशली उसको क्रिएट करते हैं, इसमें आपको ऐसा लगेगा कि ये आपके साथ हुआ है ऐसा.
वैसी फिल्म है, ये रियलिटी है जो शादी के बाद कुछ छोटी मोटी चीज़ें आती हैं, वही सिचुएशंस हैं और उसको हमने कॉमेडी के रूप में आपको दिखाया है। आपको बहुत मज़ा आएगा 23 तारीख को, 23 मार्च आप ज़रूर जाएंगे। वो बहुत इंपॉर्टेंट दिन है 23 मार्च, बिल्कुल शहीद भगत सिंह का शहीदी दिवस है, बहुत ही बढ़िया। और उसमें शहीद हुए हैं दिलबाग जी, आप बताइए क्यों जाएंगे, आपका गाना है। नहीं बेटा, मेरे गाने तो बहुत सारे आ रहे हैं, लेकिन ये फिल्म देखने आप इसलिए जाएं क्योंकि ये प्योर कॉमेडी है। आप इसमें आपको बिल्कुल ब्रेक को थोड़ी देर के लिए, 3 घंटे या 2 घंटे की हमारी मूवी है, उसके लिए ब्रेक को किसी लॉकर में बंद कर दें या पॉकेट में डाल लें कहीं, और सिर्फ एक स्क्रीन को देखें। कोई भी शॉर्ट को अगर आप मिस करेंगे तो आप स्टोरी को मिस करेंगे, और आप उस जो हमारी स्पॉन्टेनियस कॉमेडी है और जो हमने डायलॉग बोले हैं दिल्ली के स्टाइल में, आप उन सबको मिस कर जाएंगे। सो इसको 2 घंटे के लिए दिमाग को अपने जेब में डालकर, सिर्फ आंखों और कानों को स्क्रीन पर लगाकर फिल्म को देखिए, आपको बहुत मजा आएगा। और 23 मार्च मैं तो जब मैं सोता हूँ तब भी 23 मार्च बोलता हूँ, उठता हूँ सुबह फिर बोलता हूँ, तो मैं अपनी स्नैपचैट पे, इंस्टा पे सब जगह 23 मार्च साथ में लिखता जा रहा लिखता रहा। तो मुझे ये लग रहा है कि हम जितने भी लोग यहाँ बैठे हैं, राजपाल सर भी हमारे बीच में, इन्होंने अभी बोला बड़ा पॉजिटिव बात है कि 2018-19-20 में आपको राजपाल जी के बहुत सारी हिट मूवी देखने को मिलेगी, तो ये 2018 की पहली मूवी है सर की जो आपको याद रहेगी। और जितने भी लोग हम यहाँ बैठे हैं, हमारे हम सब के लिए ये 23 मार्च जो डेट है ये हमारा फ्यूचर प्लान सेट करेगी कि हम इसके बाद आगे किस दिशा में बढ़ेंगे। सो यही बोलूँगा कि आप देखिए जरूर मूवी को, हमें बहुत खुशी होगी कि अगर हमारी फिल्म थोड़ी सी भी चल जाए, और जिसकी हमें बहुत ज़्यादा उम्मीद है कि ये फिल्म बहुत अच्छी चलेगी क्योंकि हमें रिस्पांस सब जगह से बहुत अच्छा रहा। तो दोस्तों, भाइयों, बहनों, भूलिएगा मत, 23 मार्च। जनरली होता है ना, शादी सबकी बैंड बजाती है, पर इस फिल्म में हम शादी की बैंड बजा रहे हैं जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो आई थिंक दिस इज द ओनली रीजन कि जब शादी की बैंड बजेगा तो कैसा होगा, ये देखने के लिए आपको जरूर आना चाहिए 23 मार्च को। और ये फ्लेवर्स बहुत अमेजिंग है, आपको बहुत मजा आने वाला है। सो शादी की बैंड बजते देखना चाहते हैं तो प्लीज आइए 23 मार्च को। जीवन में पूरा जीवन है, बहुत सारी शादियों में जाते हैं, रिश्तेदारियों में जाते हैं, बहुत सारी अच्छी बुरी शादियां देखते हैं, और इस शादी में आने के लिए ये टेंशन नहीं है कि कोई बहुत बड़े उपहार लाने हैं आपको, क्योंकि कोई रिश्तेदारी में शादी करने जाते हैं तो सोचना पड़ता है कि यार 2000 रुपये का गिफ्ट खरीद लें कि 5000 रुपये का गिफ्ट खरीदें या 1 लाख रुपये खरीद लें। लेकिन इस शादी में 23 मार्च को आप सादर आमंत्रित हैं, एक जो भी रसीद होगी उससे ऊपर 1 रुपया फूल भी खरीदने की जरूरत नहीं है। तो इसलिए इस शादी को भी प्लीज, इसमें क्योंकि जीवन में हजारों शादियां देखते हैं और कई शादियां ज्वाइन करते हैं, तो उस श्रृंखला में एक शादी तेरी बजाए घर में, उसमें भी आप सादर आमंत्रित हैं। सर हॉल में ना मिठाई अलाउड नहीं है, वरना हम रखवा देते। यस सर, यहाँ सेंटर देखिए सर।